का मौसम है और सर्दी के मौसम में तमाम ऐसी सब्जियां होती हैं जिनका आप सभी सेवन करते हैं। उन्हीं में से एक है मूली। मूली भी हमारे लिए बेहद ही फायदेमंद होती है। ठंड के मौसम में मूली के पराठों से लेकर सब्जी तक बनाई जाती है और इसकी डिशेस काफी टेस्टी भी होती हैं। ऐसे में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो मूली खाने से बचते हैं, लेकिन सर्दी खांसी दूर करने से लेकर बीपी को कंट्रोल करने में भी काफी सहायक होती है मूली। अगर आप सर्दी खांसी से बचना चाहते हैं तो आप अपने खाने में मूली को जरूर शामिल करें। इसे सलाद के रूप में या फिर सब्जी के रूप में आप खा सकते हैं। इस सब्जी में डीकंजेस्टेंट कंपाउंड होते हैं जो कि नेजल और थ्रोट के पैसेज को क्लीन करके रखते हैं। इससे बैक्टीरिया भी नहीं पनप पाते हैं और खांसी जुकाम भी दूर बना रहता है। आपको बता दें कि मूली को पोटेशियम रिच भी माना जाता है। ये शरीर में सोडियम पोटेशियम की मात्रा को बैलेंस करने में काफी सहायता करती है और बीपी को कंट्रोल भी रखती है। बीपी को कंट्रोल रखने में इसकी खासियत ये भी है कि ये दिल को भी हेल्दी बनाए रखती है। यदि आप भी बीपी की समस्या से परेशान हैं तो आप मूली का सेवन कर सकते हैं। वहीं आपको ये भी बता दें कि मूली के सेवन से हार्ट पर प्रेशर कम पड़ता है और दिल से जुड़ी बीमारी का खतरा भी कम हो जाता है। मूली फाइबर रिच सब्जी है जो पेट को दुरुस्त रखने के साथ खाने को बेहतर तरीके से पचाने में काफी सहायता करती है। ऐसा होने पर शुगर लेवल अचानक से नहीं बढ़ता है और डायबिटीज के मरीजों के लिए काफी जरूरी भी होती है। मूली में इंसुलिन को कंट्रोल करने के गुण भी पाए जाते हैं जो कि ब्लड शुगर लेवल को भी चेक करके रखता है। मूली में डायूरेटिक क्वालिटी होती है जो किडनी को डिटॉक्स करने में काफी मदद करती है। इससे बॉडी भी बेहतर तरीके से डिटॉक्स होती है और शरीर में विषैले तत्व भी इकट्ठे नहीं हो पाते हैं। साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि फाइबर रिच मूली पाचन क्रिया को दुरुस्त करते हुए पेट को बेहतर तरीके से साफ करती है और इससे कब्ज की परेशानी भी दूर होती है और पेट की सेहत भी अच्छी बनी रहती है। तो दर्शकों, ये हैं मूली खाने के फायदे। यदि आप भी मूली का सेवन करते हैं तो आप इन तमाम बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। हमारी इस खास रिपोर्ट में आज इतना ही। अगली बार हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए क्यूरेन हेल्थ डेस्क से प्रांशु की रिपोर्ट।